एक सेकंड मैं बाइक साइड पे लगाता हूँ यार। भाई यही पंगे रहते हैं यहाँ। एक सेकंड रुको यार, मेरे पास इलेक्ट्रोल होगा। कौन सी चेन में है? इसमें है। फटाफट मिला देते हैं भाई। हाँ जी, तो यार फटाफट डालें इसमें पहले। कोई बात नहीं भाई, टेंशन मत लो, हो जाएगा। भाई काफ़ी टॉप पे है ना, इसलिए हो रहा है। रुको थोड़ा सा मैं इसको शेक कर देता हूँ। एक्सक्यूज़ मी, लो यार फटाफट लो। मेडिसिन भी थी मेरे पास, अभी एकदम नहीं, 5-10 मिनट तक आप इनको ये मेडिसिन भी दे देना। कहाँ से हो भाई आप? अच्छा दिल्ली से, और ये भी दिल्ली से ही हैं। वो तो कोई बात नहीं यार भाई, कोई इशू नहीं है। आप हमारी सिस्टर जैसे ही हो यार। कहाँ से हो आप भी?